लालची किसान अपनी बकरी का सारा दूध पी जाता है। भूख और बढ़ती है तो वो बकरी को पकाकर खा जाता है। फिर भी भूखा रह जाता है तो वो तोते के पास चला जाता है। जान बचाने के लिए तोता हेलीकॉप्टर भर के बर्गर लाकर दे देता है। बर्गर खाते ही किसान का पेट खराब हो जाता है। तोता उसे एक जादुई दवा देता है। दवा खाते ही लालची किसान एक तगड़ा डांसर और बॉडी बिल्डर बन जाता है। यह देखकर तोता रोने लगता है क्योंकि किसी ने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।